नमस्कार दोस्तों। बुलडोजर बुलडोजर का परिचलन उत्तर प्रदेश से शुरू हुआ था और योगी बाबा ये शब्द बहुत ही विख्यात हुई और इसका इम्पैक्ट धीरे धीरे हमको दूसरे राज्यों में भी देखने को मिला। अब सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर यह खड़ा होता है कि अगर किसी भी व्यक्ति के द्वारा कोई भी निर्माण कार्य संपन्न हुआ या फिर कोई निर्माण कार्य हो रहा है और अगर वो व्यक्ति हल्का सा भी दोषी पाया जाता है, हल्के से भी शक के दायरे में आता है, तो उस राज्य की सरकार उसके निर्माण को नस्ते नाबूद कर देती है, चकनाचूर कर देती है बुलडोजर के माध्यम से। और साफ साफ दोस्तों यहाँ पर ये सरकारी तंत्र जो है अपने इस पावर का दुरुपयोग कर रहा है। बल्कि दोस्तों यहाँ ध्यान रखिएगा कि बुलडोजर चलाने का जो परमिशंस है, जो अधिकार है, वो सरकार के पास नहीं है बल्कि न्यायपालिका के पास है। कोर्ट का कहना यह है कि ये बिल्कुल भी सही नहीं है। लोगों में कानून का डर होना चाहिए, ना कि प्रशासन का, ना कि सरकारी तंत्र का। बदले की भावना से सभी जो राज्य हैं वो अपने अपने अकॉर्डिंग दांवपेच खेल रहे हैं और इससे लोगों का भरोसा कहीं ना कहीं जो कानून के ऊपर है वो टूट रहा है। या फिर हम कह सकते हैं कि कार्यपालिका और न्यायपालिका, दैट मीन्स प्रशासन और न्यायपालिका में हम देख रहे हैं इतिहास के पन्नों से ही लगातार कुछ ऊंच नीच चलती आ रही है। मतलब कि दोनों के बीच में एक कोल्ड वॉर, मतलब शीत युद्ध हमेशा हमको देखने को मिलता है। अब प्रशासन ये मानता है कि व्यवस्था की कुछ ऐसी प्रक्रिया होती है जो डर पैदा करके ही आगे बढ़ाई जा सकती है, जबकि न्यायपालिका मानता है कि जो कुछ भी होगा वो कानून की प्रक्रिया के तहत ही होगा। कई बार प्रशासन ऐसे काम करता है जिसे तत्काल न्याय कहा जाता है, लेकिन न्यायपालिका का कहना यह है कि न्याय करने का जो काम है वो न्यायपालिका का है, ना कि प्रशासन का। अब यहाँ पर दोस्तों सोमवार को आपको याद होगा कि बुलडोजर न्याय पर जो कोर्ट ने टिप्पणी करी थी, उसके बाद से कुछ राज्यों के अंदर, खास तौर पे यूपी के अंदर एक बहुत बड़े तनाव की हमको झलक देखने को मिल रही है। कल हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी जी ने एक स्पीच दी और वहीं पर पलटवार किया अखिलेश यादव ने इनके शब्दों का। दोस्तों यूपी में इस वक्त गजब ही हो रहा है। एक तरफ भेड़िए का आतंक है, दूसरी तरफ दोस्तों यहाँ पर बुलडोजर का आतंक बनाया जा रहा है जनता के अंदर। और दोस्तों यहाँ पर भेड़िया आज नहीं तो कल पकड़ा जाएगा, लेकिन यूपी के दो सबसे बड़े नेता मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और अखिलेश यादव के बीच में ऐसी तनातनी चल रही है जिसके कहने ही क्या। दोनों के बीच में दोस्तों मामला काफ़ी पर्सनल हो गया है। यूपी में बहुत दिनों बाद इस तरह गजब की जुबानी जंग हो रही है सीएम योगी और अखिलेश यादव के बीच में। और ये सब क्यों हो रहा है और ये सब कब हो रहा है? आपको पता होना चाहिए कि यूपी में उपचुनाव अभी होने वाले हैं। उपचुनाव से ठीक पहले कौन बेस्ट लीडर होगा, ये इनका एक मॉक टेस्ट चलने वाला है। अखिलेश को दिखाना है कि लोकसभा 2024 में यूपी की चुनावी जो ये जीत थी इनकी, ये कोई तुक्का नहीं थी। इसलिए उपचुनाव से ठीक पहले दोनों के बीच में इस तरह से सियासी गोले और शोले बरसने लाजमी हैं, जो बरसेंगे। दोस्तों हर रैली में, चाहे वो लोकसभा चुनाव हो, विधानसभा चुनाव हो, उपचुनाव भले क्यों ना हो, हर पार्टी एक दूसरे के ऊपर दोषारोपण करती है। कुछ लोग बिना समझ का प्रयोग करें, बस उपयोग करती है शब्दों का और कटाक्ष रचना शुरू कर देती है, ना ही उसको क्रॉस चेक करती है। भारत की सरजमी पर बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जिस पर आखिरकार बात होनी चाहिए, जिसमें आपका महंगाई, बेरोजगारी, महिलाओं के ऊपर होने वाला अत्याचार या फिर गौ रक्षक के नाम पर जो ये नर भक्षक निकल चुके हैं मार्केट के अंदर, केवल चोला पहन रखा है गौ रक्षक का, तो इनके ऊपर भी एक्शन होना चाहिए। कई राज्य की सरकार की ओर से दोस्तों आपराधिक मामले में हल्का सा भी कोई व्यक्ति अगर संदिग्ध पाया गया तो उस राज्य की सरकार ने अपने अकॉर्डिंग एक्शन लेना स्टार्ट कर दिया। जैसे मामा का बुलडोजर, बाबा का बुलडोजर, ये शब्द काफ़ी विख्यात हुए। एमपी और यूपी में बुलडोजर का काफ़ी अधिक कोहराम मचा। बेवजह कई लोगों के घर तोड़े गए, केवल एक हल्के से शक के दायरे में। और बिना न्यायपालिका से परमिशन लिए आप किसी के ऊपर बुलडोजर नहीं चला सकते। और यहाँ पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव के बीच में वाक युद्ध अब शुरू हो चुका है और ये वाक युद्ध अब थमने का नाम नहीं लेगा जब तक कोई एक पार्टी पूरी तरीके से बिखर नहीं जाती। अखिलेश यादव ने लखनऊ में पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ बैठक में ये कहा कि 2027 के विधानसभा चुनाव में सत्तारूढ़ भाजपा का सफाया होगा
और राज्य में समाजवादी सरकार बनते ही पूरे प्रदेश के जो बुलडोजर हैं इनका रुख गोरखपुर की तरफ हम लोग कर देंगे। गोरखपुर से क्या नाता है, आप मुझे कमेंट करिएगा वीडियो को पॉज करके। एक्चुअली जो गोरखपुर है ना, ये मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की कर्मभूमि है। तो इन्होंने जनता से ये वादा कर दिया अखिलेश यादव ने कि मैं इस बुलडोजर का जो रुख है वो गोरखपुर की तरफ कर दूंगा। सपा प्रमुख के इस बयान पर जो मुख्यमंत्री योगी जी हैं, इन्होंने ये कहा कि बुलडोजर चलाने के लिए दिल और दिमाग की ज़रूरत होती है। वहीं पर पलटवार यादव ने ये कहा कि बुलडोजर में दिमाग नहीं बल्कि स्टीयरिंग होता है, और उत्तर प्रदेश की जनता कब किसका स्टीयरिंग बदल दे कुछ पता नहीं। दोस्तों एक्चुअली अयोध्या में 400 पार का जो नारा लगाया गया था लोकसभा चुनाव के अंदर, कहीं ना कहीं बीजेपी का जो आंकड़ा है वो काफ़ी अधिक गिरा है। इनकी छवि कहीं ना कहीं बहुत अधिक खराब तो हुई है, ये तो मानना पड़ेगा, हम सबको ये चीज़ एक्सेप्ट करनी पड़ेगी और सरकार को भी एक्सेप्ट करनी पड़ेगी। आज नहीं तो कल वो तो बताएगा आने वाला वक्त कि आने वाले चुनाव में क्या होता है। बट अगर अभी भी इनका यही बस पॉइंट रहा कि बस एक मुद्दे को पकड़ लिया, बस उसी के पीछे लग गए। अयोध्या में अपने राम मंदिर बनाया, ये सबसे बड़ा अचीवमेंट है बीजेपी का, जो अब तक की सरकार नहीं कर पाई, इन्होंने चंद सालों में ये काम कर दिया। ये काफ़ी तारीफ़ काबिल है। लेकिन कहीं ना कहीं दोस्तों गरीबी का स्तर भी बढ़ रहा है। कहते हैं ना कि भूखे पेट तो भजन नहीं होता, लेकिन आप सोच रहे हो कि बिना किसी को रोजगार दिए, ठीक है, बिना महंगाई को कम किए, महिलाओं की सुरक्षा को हम साइड में रख दें, इन सब के बाद बस केवल हम लोग भगवान के भजन करते रहें, तो शायद इसमें भी भगवान जो होगा वो खुश नहीं हो पाएगा। और भूखे पेट आप लोग कब तक कर पाएंगे भजन, ये सोचिए। लेकिन अयोध्या की जनता में समझ तो थी, ये तो मानना पड़ेगा। और कुछ लोग कहते हैं कि यहाँ पे धर्म था, अयोध्या में जो मुस्लिम थे उन्होंने वोट नहीं दिया वगैरह वगैरह। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों कि अयोध्या में 82.23% लोग हिंदू हैं। अब सोचिए किसने वोट दिया किसने वोट नहीं दिया। बस श्रुति ज्ञान आपने लिया, ठीक है, व्हाट्सअप ज्ञान आपने लिया, बस एक धर्म को आपने दोस्त देना स्टार्ट कर दिया। वहाँ पे कई ऐसे घर तोड़े गए थे रामपथ बनवाते समय, इसके निर्माण कार्यों के समय, जिनके पास पेपर था प्रॉपर, उनको दूसरी जगह रीएलोकेट नहीं किया गया, बस मकान तोड़ दिए, उनके घर को बेघर कर दिया। अगर किसी भी जनता का अगर आप घर को तोड़ोगे, अगर किसी भी इंसान को बेघर करोगे, तो क्या लगता है आपको कि अब आपको वोट देगा? बिल्कुल नहीं देगा। दोस्तों यहाँ पर मुख्यमंत्री ने उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा भर्ती प्रक्रिया के तहत नियुक्त 1334 अपर अभिवर्ता संगणकों और फॉरमैन कार्य जो कर्मचारी होते हैं, इनकी नियुक्ति पत्र वितरित करने के बाद अपने संबोधन में अखिलेश यादव के ऊपर कटाक्ष रचा, अपना बयान दिया। इनको हम कह सकते हैं कि आड़े हाथ लिया। इन्होंने स्पीच देते समय कुछ ऐसा बोला है जो इनको वास्तविक रूप से नहीं बोलना चाहिए। योगी आदित्यनाथ ने फिर ये भी कहा कि बुलडोजर पर हर व्यक्ति के हाथ फिट नहीं हो सकते, इसके लिए दिल और दिमाग दोनों चाहिए। बुलडोजर जैसी क्षमता और दृढ़ प्रतिज्ञा जिसमें हो वही बुलडोजर चला सकता है। दोस्तों दंगाइयों के सामने नाक रगड़ने वाले लोग बुलडोजर के सामने वैसे ही पस्त हो जाते हैं। तो इन्होंने अपने अचीवमेंट गिनवाए हैं जनता को संबोधन करते समय। और योगी ने सपा अध्यक्ष और उनके चाचा और पूर्व कैबिनेट मंत्री शिवपाल सिंह यादव, इनके ऊपर भी कटाक्ष रचा और इन सब की तुलना भेड़िए के साथ कर दी। उन्होंने ये कहा कि पहले नौजवानों को नियुक्ति पत्र क्यों नहीं मिलता था। दरअसल नीयत साफ नहीं थी। चाचा और भतीजे के बीच में वसूली को लेकर के होड़ लगती थी, क्षेत्र बटे हुए थे। और मैं देख रहा हूँ ना इस समय कुछ आदमखोर भेड़िए अलग अलग जनपदों में उत्पाद मचा रहे हैं। सोचिए किसी इंसान की तुलना भेड़ी से कर देना, जानवर से कर देना। और राजनीति का स्तर सच कहूँ दोस्तों कि इतना गंदा हो चुका है इस समय, और रही सही कसर कुछ लोगों ने, कंगना जैसे लोगों ने पूरी कर दी है कि राहुल गांधी की इमेज को अब मॉर्फ कर रहे हैं। इनके ऊपर तो राहुल गांधी को केस करना चाहिए था, अब पता नहीं क्यों नहीं करा उन्होंने केस। दोस्तों कहते हैं कि जिसका काम उसी को साझे और करे तो डंका बाजे। क्या लगता है आपको कि कार्यपालिका और न्यायपालिका का जो अपना अपना कर्म है वो अपने अपने कर्मों पे ध्यान दे, किसी दूसरे के कर्म को या फिर दूसरे के कार्य को ओवरटेक करने का प्रयास ना करें? आपको क्या लगता है कि प्रशासन इस तरह से जो मनमानी रूप से बिना न्यायपालिका से परमिशन लिए किसी के घर को तोड़ देता है,
ये जो कदम होता है, चाहे वो यूपी सरकार का हो या फिर वह एमपी सरकार का हो या फिर किसी अन्य राज्य की सरकार का क्यों ना हो, ये कदम सही है या फिर गलत, आप मुझे कमेंट करके पक्का बताइएगा। और एक छोटा सा कमेंट आप मुझको ये भी करेंगे कि आखिरकार आने वाले समय में जो विधानसभा चुनाव होंगे, क्या वास्तविक रूप से सरकार का परिवर्तन होगा या फिर यही सरकार दोबारा से रिपीट होगी। अपनी राय, अपनी गैसिंग पावर आप मुझे कमेंट पक्का करिएगा। मिलता हूँ जल्द एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।